So the question is ke when you should bring website into the picture. Yeah. Or can I say ke what is the right time to expect leads from website? Yeah, exactly. Okay. So see, it depends on the product. If your product is tech based, so then in that case, website aapka day one se robust hona chahiye, aapke SEOs bahut strong hone chahiye. Agar aapka customer ye bahut zyada online based hai, matlab he will come to website and that's how you know you will be generating the lead. Aapke case mein, I think it's a high time. Again, we will you know validate this with Suresh, but this is a high time that you should get more leads from the website. So मोटा मोटा आप पकड़ लो कि 3 to 6 months के बाद वेबसाइट पिक्चर में आ जाना चाहिए. If we consider a case of Mrunal, so Mrunal initially क्या करेगी? Mrunal सबसे पहले तो leads पे काम करेगी. Mrunal first she will use the webinar format, which is very straight and clear. सीधा Facebook पे ad डाल दी, organically promote किया, leads आ गए, and then she will promote it. So पहले 3 months Mrunal ideally should not get into website, because website को manage करना अपने आप में एक task है. In terms of the domain hosting, the maintenance, the updating wala thing, the SEO. But then after 6 months, then you should have a basic website. A basic website, jo I think Clutch Hill or Wishpanda aapke case mein abhi hai. But abhi Clutch Hill or Wishpanda ke case mein that website should generate leads. Now in COVID lockdown, ab to pura digital hai, so website should give you the lead. So kab picture mein aani chahiye? I think 6 months ke baad. वो पिक्चर में आनी चाहिए. एंड देन यू हैव टू ऑन एन एवरेज पर मंथ आपको एसईओ सर्विसेज पे, डिजिटल मार्केटिंग एजेंसीज पे इन्वेस्ट करना चाहिए. एंड देन यू हैव टू कीप अ ट्रैक आल्सो कि हाउ मच यू आर गिविंग एंड उसमें से कितना आ रहा है, क्योंकि वेबसाइट एक्चुअली देखा जाए तो इट इज योर ई दुकान. और देखा जाए तो लॉन्ग टर्म में वेबसाइट इज ऑल्सो योर एसेट, बिकॉज वहां पे आपके व्यूज आ रहे हैं एंड यू नो बहुत सारी चीजें वहां पे हो रही है. तो 6 महीने बाद to cut short, I think 6 months बाद वेबसाइट होनी चाहिए और मिनिमम 6 months से 1 साल तक आपका SEO स्ट्रॉन्ग हो जाना चाहिए. 1 साल के बाद थ्रू वेबसाइट यू शुड हैव मेजोरिटी ऑफ योर लीड. दैट्स व्हाट माय व्यू सेज फॉर क्लच हिल एंड विशपंडा. बट फॉर प्रगति एंड मृणाल, डोंट रश इनटू वेबसाइट. दिस इज नॉट अ गुड टाइम टू गेट इनटू वेबसाइट. सीधा ऑर्गेनिकली प्रमोट करो, लीड जनरेट करो एंड देन ट्राई टू लर्न द सेल्स फर्स्ट. पिचिंग, क्योंकि वेबसाइट ने लीड्स भी दी ना आपको, तो भी चैलेंज कहाँ आने वाला है, आर यू एबल टू कन्वर्ट दोज लीड्स. लीड कन्वर्जन इज अवर अल्टीमेट गोल. अवर गोल इज नॉट टू जस्ट जनरेट लीड. मृणाल प्रगति आपके केस में स्ट्रिक्टली वेबसाइट इज नॉट एट ऑल रिक्वायर्ड राइट नाउ, बट दैट मनी हैज टू बी यूज्ड लेवल टू. लेवल वन पे ऑर्गेनिक प्रमोशन करेंगे हम मृणाल. जैसे फर्स्ट वेबिनार आपका हमको प्लान करना है, तो वो फर्स्ट वेबिनार में हम ऑर्गेनिक ही प्रमोट करेंगे. एंड यू आर वेरी लकी व्हेन यू एंटर्ड इनटू दिस सिस्टम, नाउ यू आर सारी कम्युनिटी, अपने लोग, ये जो सब लोग है, तो आपको उसका सपोर्ट मिलेगा काफी अच्छा. ओके, देन लेवल वन जैसे ही मनी जनरेट होता है, देन यू यूज दैट मनी इन फेसबुक एड इन ऑर्गेनिक. फिर फेसबुक एड से भी मनी जनरेट हुआ, देन यू गो ऑन वेबसाइट. नाउ माई क्वेश्चन टू यू मृणाल एंड अदर्स एज वेल, what if she is not able to generate money through the organic promotion, then whether she should go for a website or no? I want your views on it. Who should go for a website? Sorry Vikrant, I did not understand. I also properly. Did not understand. Okay, shayad kisi ka awaaz. Haan, theek hai. Just, I understood. Matlab, I mean your point is Vikrant, after she get some traction and then get some money out of the in a I mean organic way, I mean you are saying to invest that in a website. Haan, but the so question now that you are asking is if she doesn't get that initial amount in the first organic promotion, wo kya karna chahiye? Should she go for website or so I'll put a case in front of you. Mrunal has planned a webinar, first webinar. And in that webinar, she is going to pitch a product. अब उसमें अगर मनी नहीं आया तो फिर मृणाल ने क्या करना चाहिए? ये organic webinar है, इसमें she has not invested anything to get those people to for her webinar. Right. I think it's her first webinar, right? हाँ. I think 3 to 4 webinars तो होने चाहिए minimum. Okay, that's good one. That comes from an experienced one. So, because whether she should go for inorganic,
should go for inorganic. मतलब paid campaigns तो जाना चाहिए and then landing page instead of website. वो get response के landing pages होते हैं ना, they can go to that landing page and then get themselves registered. Okay, click funnels and everything. So पहले मुझे first webinar के बाद या second webinar के बाद? So I mean after second webinar, from second webinar onward. Okay. Anyone would like to add? मेरा question ये है कि first second webinar में उसको result नहीं मिला. मृणाल को. Panivijay, can you mute yourself, please? हाँ. Panivijay, आपकी. Disturbance. Yeah, yeah. We all can breathe. Your breath. Thank you. नहीं फिर भी Panivijay आज थोड़ा control में है. हाँ. Anyone would like to add? अगर मृणाल को first two webinar में result नहीं मिला, तो क्या उन्होंने इनऑर्गेनिक में जाना चाहिए, वेबसाइट बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए? इनऑर्गेनिक में तो जाना ही चाहिए ऑब्वियसली, बट अगर ऑर्गेनिकली नहीं मिलता है तो बट देयर प्राइम सोर्स ऑफ सेल्स कहाँ से आ रहा है, बिकॉज एट दिस टाइम उनको वेबसाइट से ज्यादा इम्पोर्टेंट है उनके बारे में, स्पीकर नो सो उनके बारे में लोगों को पता चलना इज ए प्राइम थिंग. Right. तो मे बी मेरे ख्याल से लिंक्डइन वगैरह में जो पेड एड्स वगैरह होते हैं और फेसबुक वगैरह में जो पेड एड्स होते हैं, वेल मतलब जहाँ पे प्रोफेशनल स्पीकर्स वगैरह या प्रोफेशनल्स अपने ऐड करते हैं, सो दैट वुड बी द एरिया जहाँ पे उनको ऐड करना चाहिए. ओके, ठीक है. विद माय एक्सपीरियंस इफ आई से सो, मतलब इफ द पर्सन गोज इनटू वेबसाइट ब्रांडिंग तो उसमें ना उनको मे बी उससे ज्यादा पैसा लगेगा. Exactly. Goes for LinkedIn or Facebook. Yes. So thanks Neha, thanks Saurav and Panivijay. Now my conclusion on this is Mrunal, and this is directly a message and advice to Mrunal and Pragati and Amit. ठीक है, it can be a webinar, it can be a sales effort. But first thing is आपको, तो मैंने बोला था ना कि rejection in sales. तो पहले webinar में result नहीं मिला organic में, तो भी आपको second webinar plan करना है. सेकेंड वेबिनार में नहीं मिला ऑर्गेनिक में, फिर भी थर्ड प्लान करना है. थर्ड में नहीं मिला तो भी फोर्थ में करना है, फोर्थ में नहीं मिला तो भी फिफ्थ में करना है. और ये पांच वेबिनार तक आपको जेब से पैसा नहीं डालना है, बिकॉज यू हैव दैट डेटाबेस ऑफ लेट्स से योर फेसबुक फ्रेंड, योर लिंक्डइन के कनेक्ट. पहले पूरा एग्जॉस्ट हो जाने दो उसको, एग्जॉस्ट इन द सेंस के जब आपको मतलब आपका जब लोग बोल रहे हैं कि अरे यार कितने प्रमोशन के मैसेजेस आ रहे हैं या समथिंग लाइक दैट. अब पहली बात तो ये है कि ये पांच इसमें क्या हो रहा है, आपका सेल्स का प्रैक्टिस हो रहा है. सी सेल्स कम्स विद प्रैक्टिस. यू हैव टू कीप टॉकिंग अबाउट योर प्रोडक्ट, यू हैव टू कीप कन्विंसिंग पीपल, यू हैव टू सम हाउ कीप फेलिंग एंड देन लर्निंग फ्रॉम इट, यू हैव टू कीप चेंजिंग इट एंड देन यू हैव टू अगेन रीट्राई इट, पिवोशन. तो ये सब कुछ फ्री में हो जाना चाहिए ना, इसके लिए पैसे क्यों डालने का. तो पहले तीन चार इसमें अगर मृणाल को वर्स्ट केस बोल रहे हैं, मृणाल वर्स्ट केस अगर नहीं मिलता है तो एटलीस्ट यू आर प्रिपेयर्ड. अब क्या है कि पांच वेबिनार में आपको रिजल्ट नहीं मिला, लेकिन नाउ यू आर अ परफेक्ट सेल्स पर्सन हु हैज एक्सपीरियंस पांच वेबिनार. पांच वेबिनार्स में मोटा मोटा 5,150 पीपल, 150 लोगों के साथ इंटरेक्शन करके आपको भी पता चल गया है कि लोगों को क्या चाहिए, लोगों की औकात कितनी है, लोगों का रेट क्या है एंड एवरीथिंग. आई मीन इफ यू आर स्मार्ट इनफ, इफ यू आर एनालाइजिंग एवरीथिंग. अब क्या हुआ, 150 लोगों का एक्सपीरियंस लेके अब आप डाल रहे हो फेसबुक पे 1,000 रुपया और लेट से 3,000 रुपीज, and in 3000 rupees you are getting a fresh new lead of 50 people. ab wo 50 people ko jab aap pitch kar rahe ho to aapke conversion ke chances shayad zyada hai. Okay. So this is wiser. ab kya hai, aapne pehle kuch paisa kharch nahi kiya, fir facebook pe aapne 1000 2000 kharch kiye, ab is 6-7 effort ke baad se aapke paas fund aa gaya hai, you have some good money. Now invest that money on website, a single page landing page jaise Panivijay ne bataya, single page website. My recommendation, don't go for outsourcing this work. Go for a wix.com pe jana hai ya fir yeah. Neha would like to add. Maine khud ki website wix pe banayi hai, aap aaj bhi bana sakte ho. See, okay, aapko 2 ghante extra dene padenge, 2 ghante aap us pe lage raho. It's just pick and place, itni easy hai wix pe banana. Yes, okay. Yes. So I would recommend that if I was somebody, I saw your ad as a customer, okay, right? I am interested in image consulting. What I would do, I generally do is, मैं जाके किसी भी इंसान या समझो भी विक्रांत सर के बारे में था, right? मैं Google करती हूँ उस इंसान को.
ठीक है, आपकी अगर वेबसाइट वन पेजर भी होगी, लाइक गुड एस्थेटिकली गुड लुकिंग वेबसाइट विच यू कैन क्रिएट ऑन योर ओन, राइट, विच टॉक्स अबाउट हु यू आर, विच टॉक्स अबाउट हु आर द कस्टमर्स दैट यू हैव ऑलरेडी वर्कड विथ, और इफ यू हैव व्हाटएवर some prizes or whatever, your credibility there mentioned and what services you give. Price wise kuch likhne ki zarurat nahi, and a contact form. Itna bhi agar one pager rahega, mujhe bas itna to samajh gaya ki aapki credibility hai market mein. And then I'm going to easily, agar aap, and plus you're giving me a free session, to main kyun nahi aaunga. Main aapko ye bhi bata rahi hu, hard truth hai, free mein bhi log nahi aate. जिसको जिसके लिए आना है वो उसी के लिए आएगा. आप उसको कितना भी बोलो अरे फ्री है सबको लेकर आओ, मैंने सब फ्री सेशंस भी कर लिए है, जिसको जिसमें आना है वो उसी में आएगा. फ्री रख दो चाहे उसको पैसे दो, वो जिसको आना है वो उसी के लिए आएंगे. सो फॉर फ्री ऑल्सो यू विल नीड दैट मार्केट क्रेडिबिलिटी. किस तरह सो मेनी इमेज कंसल्टेंट, देन व्हाई शुड आई ओनली अटेंड योर वेबिनार. ना ट्रू. ओके, सो इवन इफ यू मेक लाइक अ वन पेज थिंग ऑन विक्स, check it out. I think your daughters would also help. Sarah can help you very easily in making that. Yes. So, but Neha, but Mrunal here, from trainer's perspective, see, Neha's perspective hai, it is based on, because her product is more from a website point of view. And usually her approach is more about, because, you know, Neha's environment hai, it is more about being with experts. So she will always have that perspective about creating that professional approach. But yahan pe mera recommendation ye rahega ki even for wix.com, that is absolutely fine. But even initial level pe, aapko as a trainer, coach, aapka credibility aapke website se zyada aapke content se judge kiya jayega. Theek hai? So for example, if you don't have website, but if you have 5 to 10 videos on YouTube, so hum trainers ke case mein websites ke comparative YouTube zyada expected hai. ये मुझे भी काफी लेट रियलाइज हुआ. आई हैव ऑलमोस्ट लॉस्ट समवेयर अराउंड 60-70 हज़ार मैंने दो तीन बार वेबसाइट पे गवा चुके हैं. और इसीलिए मेरा जो अभी प्राइमरी वेबसाइट है vikrantbirao.com, वो अभी मैंने बंद करके रखा है. तो यहाँ पे रिकमेंडेशन है कि पहले तो यूट्यूब को भर दो. एटलीस्ट इफ आई सर्च मृणाल और यू नो, आप बस यूट्यूब की लिंक अगर मुझे दे देते हो तो यूट्यूब पे मुझे 5-7 वीडियोस तो भी दिखने चाहिए. क्योंकि सी व्हेन यू विल टेक योर फर्स्ट वेबिनार्स और सेमिनार्स, तो आपको ये भी ध्यान में रखना है कि पीपल विल समहाउ जो अट्रैक्ट भी होने वाले हैं ना, वो इनिशियल लेवल के ही होने वाले हैं. सो द पर्सन हु वांट टू लर्न लेट्स से इमेज कंसल्टिंग फ्रॉम नैंसी और मे बी एनी बेटर, नैंसी से भी बेटर जो बहुत बड़े ब्रांड्स होंगे इमेज कंसल्टिंग में, उनका जो टीजी है वो आपके पास नहीं आने वाला है. राइट तो जैसे विवेक बिंद्रा भी बिजनेस कोचिंग करते हैं, विवेक बिंद्रा के टारगेट ग्रुप वाले लोग मेरे पास कभी नहीं आएंगे. Right. मेरे पास आप जैसे ही लोग आएंगे जो मुझको रिलेट कर पाते हैं. यू गाइज लाइक मी एज अ ट्रेनर कोच बिकॉज यू रिलेट विथ मी, राइट? सो व्हाई यू गाइज हैव नॉट जज मी ऑन द बेसिस ऑफ मेरे यूट्यूब के कितने व्यूज है और यू नो मेरा ब्रांडिंग कितना है. नहीं किया आपने, बिकॉज यू फॉल इन माई टारगेट ग्रुप. सो यहाँ पे जस्ट टू कट इट इन शॉर्ट, व्हाट आई वांट टू कन्वे, फर्स्ट स्टेप इज, और ये मैं बहुत सारे ट्रेनर्स के मिस्टेक्स से बता रहा हूँ, फर्स्ट स्टेप इज टू टेक द वेबिनार. ये आपको मृणाल एकदम समझ लो कि दिस इज अ हार्ड कोर एडवाइस एंड आई विल बी वेरी स्ट्रिक्ट अबाउट इट. द फर्स्ट स्टेप इज यू हैव टू टेक अ वेबिनार. यू डोंट हैव टू, आई थिंक प्रगति इफ शी इज देयर शी विल ऐड यू नो हर एक्सपीरियंस. ये प्रगति का थोड़ा बहुत लेट हो गया था ये डिसीजन होने में, राइट? तो यहाँ पे लेसन ये सीखना. इवन मेरा भी फर्स्ट सेमिनार कितना लेट हुआ, आई रिमेम्बर मैंने 1.5 साल लेट लिया सेमिनार, बिकॉज आई वॉज वेरी हैप्पी इन गोइंग टू कॉलेज एंड डिलीवरिंग टॉक हियर एंड डिलीवरिंग टॉक देयर. बट देन लेटर आई रियलाइज सेमिनार एंड वेबिनार इन अवर फील्ड इज लाइक गोइंग इन द मार्केट एंड टॉकिंग अबाउट अवर सेल्फ. वेन ट्रेनर एंड कोचेज दे टॉक अबाउट देयर नॉलेज और देयर एक्सपीरियंस, तो मार्केट में क्या होता है ना कि मार्केट में हमारा क्रेडिबिलिटी हमारे कॉन्टेंट से बढ़ता है. दैट्स वॉट आई स्टार्टेड ना. तो आपको लेट नहीं करना है, आपको सबसे पहले वेबिनार लेना है और उसके लिए माइंड बनाने का समय आपका शुरू होता है अब. क्योंकि वही वे है. अब देखो हमारे पास चॉइस होती है, वी कैन टेक अ लेट्स से 10 पीपल का वेबिनार, वी कैन से टेक अ यू नो 50 पीपल का. तो पहली शुरुआत हमारी ट्रेनिंग कोचिंग फील्ड की होनी चाहिए थ्रू वेबिनार, थ्रू सेमिनार. आई विश मुझे ये 5 साल पहले किसी ने बताया होता, आई वुड हैव वेस्टेड ऑलमोस्ट 2 साल ऑफ माई लाइफ.
इन ट्रेनिंग एंड कोचिंग फील्ड, क्योंकि वेबिनार सेमिनार से जितने लीड्स मुझे मिले हैं, मैं एकदम सिंपल में बताता हूँ आपको, ये दिस इज डायरेक्टली फॉर द ट्रेनर्स. मेरा जितना भी धंधा हुआ है, इट इज ओनली एंड ओनली बिकॉज ऑफ दिस सेमिनार्स एंड वेबिनार्स. दैट्स इट एंड ऑफ कोर्स बिकॉज ऑफ द बिजनेस डेवलपमेंट टीम जब मेरे पास थी. अभी मेरा टीम बिजनेस डेवलपमेंट में कम है, बट हियर आई वॉन्ट टू कन्वे कि द फर्स्ट स्टेप इज यू हैव टू प्लान द वेबिनार ऑर्गेनिक प्रमोशन. नो इन्वेस्टमेंट, नथिंग. You just have to plan a topic. You just have to plan, let's say 2 hours, 1 hour. वो आपको plan करना है. उसके बाद में आपको एक poster design करना है. And organically उस poster को आपको promote करना है. ठीक है? Right. When you will promote it, उसमें आपको प्रणीत, I hope you are listening. अगर प्रणीत नहीं भी होगा, तो आप प्रणीत से एक बार connect करोगे and प्रणीत will help you in that. And of course okay. in community, तो we have lot of senior people. Funny Vijay का भी अच्छा experience रहा है. So just एक poster. पोस्टर के साथ कॉन्टेक्ट डिटेल, सॉरी गूगल फॉर्म, नेम, ईमेल, कॉन्टेक्ट, दैट्स इट. लैंडिंग पेज पे भी इनिशियली जाने की जरूरत नहीं है. तो पोस्टर, देन गूगल फॉर्म, और फिर उससे आपके पास डेटा कलेक्ट होता है. राइट. एंड देन एंड इन आर केस लेट मी टेल यू, फ्री थिंग स्टिल वर्क्स. फ्री में, क्योंकि विश्वंडा का जो ये है ना, वो अलग है. उसके कंपेरेटिव मेरा जो फ्री का एक्सपीरियंस है वो बहुत इंटरेस्टिंग रहा है. मैं आपको अभी परसों के वेबिनार की एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ. परसों ही था ना वेबिनार प्रणीत, संडे, हाँ संडे शाम को वेबिनार था हमारा. और ये वेबिनार हमने ऐसे क्विक मोमेंट पे प्लान किया, जस्ट 2 दिन पहले. और हमने वेबिनार प्लान किया और वी हैव दैट 99 रुपीज वाला चार्ज. ठीक है? तो आई थिंक आप लोगों ने पोस्टर देखा होगा ना उसका, संडे के वेबिनार का. यस यस, वी सॉ इट. हुआ ऐसे कि वी डिडंट गॉट अ गुड रिजल्ट. हमको आई थिंक सिर्फ 10 लोग मिले. अब लास्ट मोमेंट पे हमने क्या किया, हमने लास्ट मोमेंट पे आई थिंक प्रणीत हमने 1 घंटे पहले डिसाइड किया ना, जस्ट वेबिनार के 1 घंटे पहले हमने क्या डिसाइड किया कि हमारा जितना डेटाबेस है उसमें हम इसको फ्री करके प्रमोट कर देते हैं. And you all will be surprised to know कि जो आखिरी घंटे का जो promotion था ना, उसमें हमने Zoom link direct दे दी. I think आपको भी किसी को मेरा mail आ गया होगा ना. Yes, yes. WhatsApp also got it. हाँ, तो अभी हुआ क्या पता है कि 10 मेरे पास paid registration थे और webinar के दिन 30 people add हुए. Can you believe in last 30 minutes Zoom link के साथ, just since it was free, तो 30 people add हो गए. तो 40 लोग आ गए. उस 40 में से ऑल्दो कन्वर्जन रेशियो जितना चाहिए था उतना नहीं हुआ, बट वेबिनार का तो सक्सेस हो गया. एटलीस्ट आई वाज हैप्पी लुकिंग एट 40 पीपल एडिंग माय वैल्यू, क्रिएटिंग माय ब्रांड. अनदर वेबिनार का सक्सेस. लास्ट मोमेंट पे एनर्जी लेवल इतनी अच्छी नहीं थी, थका आ रहा था, लेकिन चलो एक वेबिनार हो गया. कंक्लूजन ये है कि फ्री अट्रैक्ट पीपल. नाउ प्रगति, टेल मी, आई थिंक योर्स वाज आल्सो द सेम एक्सपीरियंस ना, फ्री अट्रैक्ट पीपल. यस यस सर. और अभी तो कोविड है, अभी तो फ्री में मतलब देयर आर सो मेनी पीपल. ठीक है? क्योंकि विश्वंडा के कंपैरेटिव हमारा ट्रेनिंग एंड एजुकेशन ये है ना, एजुकेशन में आते हैं हम लोग. पीपल आर फ्री में एजुकेशन लेना चाहते आते हैं. उसके बाद में उनको बेचना क्या है, कैसे बेचना है, दैट्स अ डिफरेंट स्टोरी. बट फर्स्ट थिंग इज यू नीड टू प्रिपेयर योर माइंड. क्योंकि मैंने देखा कि लास्ट बैच में श्वेता ने इमिडिएटली डिसीजन लिया, श्वेता को रिजल्ट मिला. गणेश गोडसे थे, गणेश ने टाइम लिया, गणेश ने सीधा पेड बेचना चालू कर दिया, वेबिनार नहीं लिया, तो गणेश को इतना रिजल्ट नहीं मिला. पीयूष ने भी फ्री वाला वेबिनार नहीं लिया, फिर पीयूष को भी रिजल्ट नहीं मिला. द ओनली गर्ल और द लेडी, सॉरी द लेडी हु गॉट द रिजल्ट वॉज श्वेता, बिकॉज शी एग्जैक्टली फॉलोड वॉट आई सेड. तो फर्स्ट वेबिनार आपण ते काहीतरी मराठीत म्हणतो ना, पहिला हे काय देवाचा असं काहीतरी म्हणतो ना आपण, पहिला काहीतरी म्हणतो आय थिंक ना. यस यस, पहिला घास देवाचा. पहिला घास देवाचा. सो युअर फर्स्ट सेमिनार और वेबिनार देवाचा. देवाचा आहे तो. देवाचा इन द सेन्स की त्याच्यात एक्सपेक्टेशन घेऊन नाही जायचं, इट इज जस्ट फॉर द प्रॅक्टिस. ठीक आहे? अँड रिगार्डिंग द बॅक एंड अँड एव्हरीथिंग देन वी विल डिस्कस इट अगेन, की उसका कैसे प्लॅन करना है. बट मोटा मोटा मृणाल, लेट मी गिव यू अ डेट, बिकॉज अगर आप डेट नहीं लोगे तो यू विल नॉट बी एबल टू प्लान. ओ माय गॉड. Let me just a second. Today is 28. August में ही आपका आएगा. Anyways, no problem. But I think August का 16th. Who said 16th? Neha. नहीं, बहुत दूर हो जाएगा वो.
अच्छा देर हो जाएगा, मुझे लगा वो बोलेंगे नहीं नहीं 15 दिन में नहीं कर सकती मैं. हाँ, वो तो बोलेंगे मुझे पता था. फर्स्ट संडे 10th को. हाँ, 9th या 10th. नहीं नहीं सॉरी, एज इन द फर्स्ट संडे आफ्टर दिस. यस यस, मुझे मेरे संडेस पता है. हाँ, 9th. आई हैव सेशंस एवरी संडे ना. 9th ऑगस्ट. 9th ऑगस्ट में आपको एग्जैक्टली 15 दिन मिल रहे मृणाल. और आपको करना कुछ नहीं है, आपको बस पहली बात प्रमोशन का पोस्टर डिजाइन करना है, जिसमें वी विल सपोर्ट यू, हेल्प यू, नो वरी, आई विल हेल्प यू, डोंट वरी, आई विल हेल्प यू. कोई टेंशन नहीं है. आप मुझे कंटेंट भेजो, मैं आपको 5 मिनट में ग्राफिक बना के भेजता हूं. यस, तो आपको वो प्लान करना है कि कंटेंट क्या रहेगा, टॉपिक क्या रहेगा. पोस्टर 5 मिनट में मिल जाएगा. उसके बाद में पोस्टर को लेके, गूगल फॉर्म को लेके प्रमोशन में आपको एफर्ट बहुत डालना है. एफर्ट इज सेंड, जस्ट कीप शेयरिंग. आई विल टेल यू वेयर टू सेंड. देयर आर मेनी फेसबुक ग्रुप्स जिसमें आप फ्री में प्रमोट कर सकते हो. ओके ओके, फैंटास्टिक. एंड आई थिंक इन वुमेन्स ग्रुप तो आपको बहुत सारे ऑप्शन है ना. पुला है एंड ऑल. नहीं, पुला इज 1000 rupees a year. मेरा हेयर रजिस्ट्रेशन वहां पर. हां, तो फिर बेस्ट है ना. या मैं भी थोड़ा दाढ़ी वाड़ी कर लेता हूं, वीक वीक लगा लेता हूं, और मैं भी ऐसा कुछ बन जाऊं क्या? मेरे भी इसका थोड़ा थोड़ा हो जाएगा. नहीं, लेकिन वहाँ पर विक्रांत ऑथेंटिकेशन लेते हैं. हाँ, you need everything from your house address to your आधार कार्ड, everything, photograph, everything. Photograph, everything, दीदी. अच्छा अच्छा. They were not giving me because my आधार is not from Pune.